लेबर के ऊपर। लेबर या पर्सनली अगर आप उसको हैंडल कर रहे हैं अपने फार्म को, तो ये 24 आवर जॉब है, 24 घंटे ड्यूटी है, क्योंकि हम लोग लाइफ का बिजनेस कर रहे हैं, तो उसके लिए केयर भी वैसी ही होनी चाहिए। अगर फर्ज करें आप कोई आदमी हायर करते हैं तो वो 24 घंटे आपका मुलाजिम होना चाहिए। कमर्शियल प्रोडक्शन कर रहे हैं या फार्मिंग के लिए आप तैयार कर रहे हैं खुद को, तो ये इस बात ध्यान में रखें कि एक आदमी मुसलसल फार्म के अंदर मौजूद होना चाहिए 24 घंटे। वो आप 8-8 घंटे करके 3 लोग रखें, या 12-12 घंटे की शिफ्ट में 2 लोग रखें, या 24 घंटे एक ही आदमी उधर है। एक आदमी का उधर रहना मुसलसल जरूरी है। उसके बाद कौन सा चूजा आपको डालना चाहिए फार्म में, ये बहुत अहम चीज है, क्योंकि यही चिक्स, यही चूजा बड़ा हो के एक प्रोडक्ट बनेगा, इसी से आपको प्रॉफिट आना है, इसी से सारा फायदा आपको। अगर आप चूजा डालते हुए केयरफुली चेक करते हैं कि चूजा सही है, नस्ल सही है, उसकी ग्रोथ सही होगी, चिक्स की सिलेक्शन आपके प्रॉफिट के ऊपर 100% असर डालेगी। अगर आप अच्छा चूजा सिलेक्ट करते हैं, अच्छी हैचरी से लेते हैं, तो उसका सबसे बड़ा फायदा आपको ये होगा कि उसकी ग्रोथ अच्छी होगी, उसमें कुव्वत मुदाफा ज्यादा होगी, वो बीमारियों से ज्यादा लड़ सकेगा। तो आप जो है स्टार्ट में ही इस बात का ख्याल रखें कि आपने कौन सा चूजा डालना है। हमारे यहाँ नॉर्मली सबसे पहली नस्ल जो नॉर्मली लोग डालते हैं वो गोल्डन मिस्री है। ये रवायती नस्ल है, हर किसी को इसका पता है, हर कोई इसके बारे में जानता है, ये लोग डालते हैं। दूसरी नस्ल आती है एस्ट्रोलॉप्स प्लस मीरा, ये इसका क्रॉस है, ये भी मार्केट में अवेलेबल है।